से निकालने की हिमाकत की तो मैं कोरोना के समय में हुए करोड़ के घोटाले का पर्दाफाश कर दूंगा ऐसे ऐसे नेताओं का चेहरा बेनकाब करूंगा जिन्होंने पैसा लूटा और कई बड़ी बड़ी प्रॉपर्टियां बना ली ये आरोप किसी सामान्य कार्यकर्ता के नहीं बल्कि भारतीय जनता पार्टी के लगातार दूसरी बार और कुल मिलाकर के

रुपए का गवन किया गया। उन लोगों ने प्रत्येक कोरोना मरीज के लिए आठ से दस लाख रुपए का बिल बनाया उस वक्त हमारी सरकार थी लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सत्ता में किसकी सरकार थी चोर तो चोर है येदुरप्पा सरकार ने कोरोना महामारी के वक्त पैंतालीस रुपए के मास्क का दाम चार सौ रुपए रखा था बेंगलुरु में दस हजार बैड की व्यवस्था की गई थी उसके लिए बेड पर गए थे। और प्रत्येक किराए पर लाए गए बेड के लिए प्रतिदिन बीस हजार रुपए किराया अदा किया जाता था और इसमें मोटा कमीशन वसूला जाता था विधायक बसंत गौड़ा पाटिल के आरोप बीजेपी के गले की हड्डी बन गई है कर्नाटक से लेकर दिल्ली तक हलका मच गया है क्योंकि चाल चरित्र चेहरा और ना खाऊंगा ना खाने दूंगा वाले प्रधानमंत्री जी के राज में ही यह सब कुछ हुआ था वे यस वेदुरप्पा पर लगातार भ्रष्टाचार के आरोप लगते रहे लेकिन मोदी जी की वो पसंद बने रहे और अब येदुरप्पा के पुत्र को कर्नाटक बीजेपी की कमान सौंपने के बाद लगातार सवाल उठ रहे थे ऐसे में बीजेपी विधायक का यह खुलासा बीजेपी के लिए नासूर बन चुका है ना उगलते बन रहा है ना निगलते अगर पार्टी से बाहर निकाला जाता है तो और भद्य

हालांकि यह आरोप बीजेपी ही नहीं बल्कि कर्नाटक के हाईकोर्ट के लिए भी झटके की तरह है क्योंकि सिद्धारमैया सरकार ने जब 40 प्रतिशत कमीशन की जांच करने के लिए आयोग का गठन किया था तो कर्नाटक हाईकोर्ट ने उस पर यह कहते हुए रोक लगा दी थी कि इसका कोई आधार नहीं है अब बीजेपी के विधायक खुद कह रहे हैं कि मेलॉर्ड हमारी सरकार में हमारे मुख्यमंत्री ने चालीस हजार करोड़ से भी बड़ा घोटाला किया है वो भी कोरोना के समय में हालांकि प्रधानमंत्री खुद कहते थे कि आपदा में अवसर खोजो उन्होंने भी

देखा भ्रष्टाचार हुआ होगा जब देश के प्रधानमंत्री ने खुद अपील की कि हमें पैसा दीजिए कोरोना से लड़ने के लिए पैसा नहीं है देश के लोगों ने सहानुभूति में कुछ ने अपनी मर्जी से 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 और कुछ जबरदस्ती सरकारी कर्मचारियों से पैसे वसूल लिए गए लेकिन बाद में जब हिसाब किताब मांगा गया तो दिल्ली हाई कोर्ट में हलफनामा दायर करके कह दिया जाओ हम हिसाब किताब नहीं देंगे क्योंकि जनता का फंड नहीं बल्कि प्रधानमंत्री का निजी फंड है वैसे भी देखा जाए तो इसकी ट्रस्ट डीड कहती है कि इसमें प्रधानमंत्री यानी कि नरेंद्र मोदी सर्वे सर्वा उसके तीन ट्रस्टी बनाए हैं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह गृह मंत्री अमित शाह वित्त मंत्री निर्मला और और एक और जोड़ा है प्रधानमंत्री जब चाहें, तब तीनों ट्रस्टी में रहा है। ट्रस्ट की जो डीड वेबसाइट पर पड़ी हुई है उसमें सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी जी के हस्ताक्षर हैं मतलब पूरे देश का पैसा एक व्यक्ति के पास जाकर के तो जब मोदी जी उस समय आपदा में अवसर खोज रहे थे और जब पूरा देश कोरोना की त्रासदी से जूझ रहा था उस समय याद करिए पूरे देश में बीजेपी के दफ्तर बनवाए जा रहे थे दिल्ली में भी बड़ा दफ्तर बन रहा था पूरे देश के हर जिलों में बीजेपी के कार्यालय बन रहे थे पैसा कहां से आया मैं नहीं जानता लेकिन सच सुई कहीं ना कहीं घूमती है तो जब आपदा में अवसर गुरु घूम रहे थे तो उनके चेले येदुरप्पा उन्हीं से शिक्षा लेकर के ऐसा कर रहे थे तो गलत क्या था बहरहाल विधायक के इन बयानों से एक बार फिर से कोरोना त्रासदी की याद ताजा हो गई है मोदी जी राम मंदिर के घंटों के शोर में जिस आवाज को दबा देना चाहते थे विधायक के इन आरोपों से वो आवाज थोड़ी थोड़ी सी सही कानों में सुनाई जरूर देगी अब ये और बात है कि अंधभक्त इतने बहरे हो चुके हैं कि घंटों के शोर में मजदूरों का शोर उन्हें सुनाई ही नहीं पड़ेगा